दोस्तों, मैं हूं मोहम्मद शुएब और आप देख रहे हैं स्किल प्रोड्यूसर ऑनलाइन कंप्यूटर एकेडमी के वीडियो ट्यूटोरियल्स। आज मैं आपको इन पेज उर्दू में उर्दू टाइपिंग करना सिखाऊंगा। उर्दू टाइपिंग सीखने के लिए आपके पास फोनेटिक कीबोर्ड का प्रिंट होना ज़रूरी है। फोनेटिक कीबोर्ड का इमेज और उसकी पीडीएफ फाइल आप स्किल प्रोड्यूसर के फेसबुक ग्रुप से डाउनलोड कर सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। उर्दू टाइपिंग सीखना कितना आसान है देखिए। सबसे पहले इन पेज उर्दू के सॉफ्टवेयर को ओपन करें। उसके आइकन पे मैंने डबल क्लिक किया है, वो ओपन हो रहा है। स्प्लैश विंडो के बाद ये वाला डायलॉग बॉक्स आएगा, इसको आपने ओके प्रेस कर देना है। तो इन पेज ओपन हो चुका है। अब आपने यहाँ फाइल मेन्यू पे क्लिक करके न्यू पे क्लिक करना है। यह डायलॉग बॉक्स आएगा। यहाँ से आपने चूँकि आपने टाइपिंग की प्रैक्टिस करनी है, उर्दू टाइपिंग की, तो आपने यहाँ से लैंडस्केप कर लेना है। इसको लैंडस्केप करके ओके के बटन को प्रेस करना है। तो ये आपका लैंडस्केप पेज सामने है। इसको आप F5, F6, F7 करके देख सकते हैं। इस पेज को F5 बटन प्रेस करके सेट कर लें। अब आपने इस फाइल को सेव कर लेना है। मैं इसको डेस्कटॉप पे सेव कर रहा हूँ और इसका नाम रख रहा हूँ टाइपिंग फाइल। इसका नाम रख के सेव करके अब इसको बंद कर दें। बंद करके फिर फाइल मेन्यू पे जाएं, इसको ओपन करें और यहाँ से जो फाइल आपने सेव की है उसको आप दोबारा ओपन कर लें। अब यहाँ आपने कीबोर्ड अपना ओपन करना है। एडिट मेन्यू पे जाएं, प्रेफरेंस में जाएं, कीबोर्ड प्रेफरेंस पे जाएं। यहाँ आपको एक डायलॉग बॉक्स नज़र आएगा। ऊपर कीबोर्ड के आगे कॉम्बो बॉक्स है, कॉम्बो बॉक्स पे क्लिक करें। यहाँ मुख्तलिफ़ किस्म के कीबोर्ड्स हैं, लेकिन आपने किसी और कीबोर्ड को सिलेक्ट नहीं करना, आपने फोनेटिक कीबोर्ड को सिलेक्ट करना है। इसको सिलेक्ट करके आपने फोनेटिक कीबोर्ड का नीचे बटन है व्यू का बटन, इस पर क्लिक करना है। लीजिए कीबोर्ड आपके सामने है। इसको कैसे ऑपरेट करना है, कैसे समझना है, वो गौर से सुनिए और देखिए और इसकी प्रैक्टिस कीजिए। आपको यहाँ छोटी ABC लिखी नज़र आ रही होगी और उसके आगे कुछ उर्दू के हरूफ लिखे हुए नज़र आ रहे हैं। इसका मतलब यह है कि जब आप कीबोर्ड से नॉर्मल बग़ैर शिफ्ट प्रेस किए, बग़ैर कोई और बटन प्रेस किए, उसके साथ नॉर्मल A प्रेस करेंगे तो ये अलिफ लिखेगा। नॉर्मल Q प्रेस करेंगे तो ये कॉफ लिखेगा, ये दो नुक्तों वाला। नॉर्मल Z प्रेस करेंगे तो ये ज़ा लिखेगा। अगर आप शिफ्ट दबा के A प्रेस करते हैं या कैप्स लॉक को ऑन करके A प्रेस करते हैं तो ये मद लिखेगा। आप Q लिखते हैं, Q का बटन प्रेस करते हैं तो ये जज़म लिखेगा और Z का बटन प्रेस करते हैं तो ये ज़ाल लिखेगा। अगर आप विदाउट शिफ्ट बटन प्रेस किए या कैप्स लॉक ऑन किए आप छोटी ABC लिखेंगे तो ये नीचे छोटी ABC लिखी हुई है, नीचे वाली लाइन, तो उसके आगे जो हरूफ हैं वो आपके सामने आ जाएंगे। लेकिन अगर आप शिफ्ट प्रेस करके या कैप्स लॉक ऑन करके ये लिखेंगे बड़ी ABC तो उसके आगे जो हरूफ हैं वो सामने आ जाएंगे। आइए एक नज़र ये ऑपरेट करके देखते हैं। मैं इसको बंद करता हूँ और यहाँ मैंने ए अलिफ बे पे ते टे से ये लिख रखा है। आप भी उसी कीबोर्ड को फॉलो करते हुए उसका प्रिंट आउट ले लें और उसको सामने रख के, मैंने फोनेटिक कीबोर्ड को सेलेक्ट किया हुआ है। ऊपर वाली लाइन में मैंने पूरी हरूफ तर्जीह लिख ली है, उसके नीचे वाली लाइन में मैं इसकी प्रैक्टिस करने लगा हूँ। अब मैंने A प्रेस किया है नॉर्मल। इसका फॉन्ट साइज़ जो है ये यहाँ से 12 है, तो इसको मैं यहाँ से 36 कर लेता हूँ ताकि बड़ा लिखा हुआ नज़र आए। A प्रेस किया है तो इसने अलिफ लिखा है, B प्रेस किया है तो इसने बे लिखा है, P प्रेस किया है तो इसने पे लिखा है। स्पेस प्रेस करके फिर मैंने T प्रेस किया है, उसने ते लिखा है। अब ये टे लिखना है तो शिफ्ट T प्रेस करूँगा तो इसने टे लिख दिया है। अब से लिखना है, अब मैं शिफ्ट दबा के C प्रेस करूँगा तो से लिखा है। इसी तरह J से जीम, शिफ्ट दबा के H प्रेस करूँगा हा, शिफ्ट दबा के K प्रेस करूँगा तो खा। अब फिर स्पेस प्रेस करता हूँ। याद रहे जब आप एक हर्फ लिख लें तो उसके बाद स्पेस ज़रूर प्रेस करना है। आगे दाल D प्रेस किया है, डाल शिफ्ट दबा के D प्रेस किया है, ज़ाल
ये शिफ्ट दबा के Z को प्रेस किया है, R से रा, Z से ज़ा, और शिफ्ट दबा के X प्रेस करूँगा तो ये सा लिखा है। S से सीन, X से शीन, शिफ्ट दबा के S प्रेस करूँगा स्वाद, शिफ्ट दबा के J प्रेस करूँगा दौद, और V प्रेस करूँगा तोएं लिखेगा, शिफ्ट दबा के V प्रेस करूँगा जोएं लिखेगा, E से एन लिखेगा, शिफ्ट दबा के E प्रेस करूँगा, शिफ्ट दबा के G प्रेस करूँगा तो ये गैन लिखेगा, F से फे लिखेगा, Q से कॉप लिखेगा, K से काफ लिखेगा, G से गाफ लिखेगा, L से लाम, M से मीम, N से नून, W से वाओ, H से 2 आंखों वाली है, O से 1 आंख वाली है, U प्रेस करूँगा सिर्फ शिफ्ट के बगैर तो हमज़ा लिखेगा, I प्रेस करूँगा छोटी आ, और Y प्रेस करूँगा बड़ी आ। तो इसी तरह एडिट मेन्यू में जाके जो कीबोर्ड सामने लाने का तरीका मैंने आपको बताया है उसी को फॉलो करते हुए आप इन्हीं हरूफ तर्जी पे ज़ेर ज़बर पेश भी ऐड कर सकते हैं। तो इसकी आप ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे उतनी जल्दी आपकी टाइपिंग स्पीड भी बेहतर होगी और उतनी जल्दी आप टाइपिंग को सीख लेंगे। तो कमेंट में बताइए आपको ये लेसन कैसा लगा। इसकी ख़ुद भी प्रैक्टिस करिए, ख़ुद भी सीखिए, दूसरों को भी सिखाइए। शुक्रिया।